हेलो फ्रेंड्स, ये डेकिन का स्प्लिट एसी है। इसमें वाटर लीकेज की प्रॉब्लम आ रही है। हम पानी डाल कर चेक कर रहे हैं। ये पानी पूरा इन प्लाई पे गिर रहा है और ये प्लाई पूरी सीलिंग की वजह से ख़राब हो गई है। ये ड्रेन पाइप प्रॉपर लगा नहीं है, जिसकी वजह से पानी यहाँ से गिर रहा है, अंदर ही अंदर पानी रिस रहा है और ये पूरी प्लाईवुड ख़राब हो चुकी है। इसलिए हमेशा ड्रेन लगाते वक्त पानी डाल करके उसे चेक ज़रूर करें या कराएं कि प्रॉपर ड्रेन पाइप लगी है या नहीं लगी है।